हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हो? आई होप आप अच्छे हो। ऑल इन वन घर की किचन में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए एक और रेसिपी लेके आई हूँ। ये देख रहे हैं आप, अमरूद के पत्ते। तो मैं इसका आज कुछ बना रही हूँ। ये ख़राब है तो मैंने इनको जो है धो के रखा है। आजकल वैसे भी वो जो आगे की होती है एक कोमल सी टहनी, वो नहीं आगे की आजकल पता चले। तो मैंने इसको जो है पहले धो के रख लिया है। पूरी टहनी को धोया था मैंने, तो मैंने इनको धो लिया है। इसका जो है मैं आज एक काढ़ा बनाऊंगी। ये खराब पत्ते हैं मेरे, तो इसे हमें नहीं डालना है। तो इसको हमें अच्छे से धोना है। मैंने इनको धो लिया अच्छे से। तो इसका मैं आज काढ़ा बना रही हूँ। अमरूद के पत्ते ये वैसे भी कभी पेट में दर्द होती है, पेट हमारा ख़राब होता है, तो हम अमरूद के पत्ते जो है चुबाते हैं। उससे जो है हमारा पेट का दर्द जो है एकदम ठीक हो जाता है, पेट भी सही हो जाता है। तो मैंने पानी को गैस के ऊपर रख दिया है उबलने के लिए। तो हम इसके पत्ते जो है ऐसे तोड़ेंगे बीच में से। फिर हम इनको इसमें डालेंगे। बलगम अंदर कफ वगैरह अंदर छाती में बैठ जाता है, तो उसके लिए बहुत ही बेस्ट है। कुदरत की बनाई हुई चीज़ें ये। तो पहले जो है, पहले के बुजुर्ग जो है ऐसा ही करते थे। वो दवाई वगैरह जो है कम लेते थे, तो ऐसे वो घरेलू नुस्खे जो है अपनाते थे। तो मैंने इनको धो लिया है किसी पानी में। मैं इनको दोबारा से एक बार और धोऊंगी। तो इनको जो पत्तों के मैं पानी में उबलने के लिए रख दिया उसमें डालूंगी मैं। इसके साथ और क्या इंग्रेडिएंट पड़ेंगे इसमें? तो ये मैंने मिर्च ले ली है, सॉरी काली मिर्च, लौंग और ये हरी इलायची और अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने। तो हम जो है इसमें अब जो है काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। मैंने पानी में जो है मेरा उबल चुका है। अब इन पत्तों को मैं इसमें डालूंगी। तो हम इनको उतनी देर को जो मैंने काली मिर्च लिए, लौंग वगैरह लिए, इनको मैं दरदरा सा कूटूंगी। कितना भी अंदर कफ क्यों ना हो, सारा एकदम से बाहर निकल आएगा इससे। हमने देखो इसको पीस लिया है। तब हम इसको जो है इसमें डालेंगे। फिर हम इसको अच्छे से उबालेंगे। बहुत ही अच्छा नुस्खा है, आप एक बार जरूर ट्राई करना और कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये मेरा जो नुस्खा कैसा लगा। इसमें आपको जो है एक चीज़ और ऐड करनी है। अगर आपके पास शहद है तो आप उसको बाद में डाल सकते हैं। अगर आपके पास, वैसे भी आजकल सर्दियों में गुड़ ज़्यादा खाना चाहिए क्योंकि ठंड होती है, तो गुड़ जो है हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है। आजकल सर्दी में वैसे भी खाने जो हमारे अंदर गंदगी होती है, धूल वगैरह मिट्टी वगैरह चले जाते हैं, तो गुड़ से जो है साफ़ हो जाती है। तो मेरे पास गुड़ है। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप शहद भी डाल सकते हैं, या फिर जैसे आप इसको छान के आप गिलास में डालोगे तो आप जो है शहद को डाल सकते हैं। अगर आपको शहद नहीं डालना है तो आप जो है इसमें गुड़ ऐड कर सकते हैं। तो मैंने गुड़ ले लिया है।
गुड़ की क्वांटिटी जो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। हम इसको अच्छे से उबालेंगे, फिर हम इसको छान के जो है गिलास में डाल देंगे। फिर हम जो है इसको पी सकते हैं। और एकदम से जो है आपका कफ जो है अंदर जो कई दिनों का होगा वो अंदर जो है बैठा होगा तो वो सारा जो है निकलना शुरू हो जाएगा। तो उससे जो अगर आपके छाती में अगर कफ होता है तो आपको सांस लेने में भी दिक्कत होती है, क्योंकि वो कफ जो है अंदर जमा होता है। इससे जो है सारा कफ जो है एकदम आपका जो है कफ बाहर आ जाएगा और आपको एकदम हल्का महसूस होगा। तो मैं गैस का फ्लेम थोड़ा बढ़ा देती हूँ। तो हमारे काढ़े का कलर जो है चेंज हो चुका है। अब हम इसको छानेंगे अच्छे से, हम इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे और फिर हम इसको ले लेंगे। अब अपने हिसाब से जैसे हम चाय पीते हैं वैसे इसको थोड़ा थोड़ा करके पी सकते हैं। तो हम इसको छानेंगे। मैं गैस को कर देती हूँ बंद। तो आपने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया अभी तो सर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। देखो हमारे पत्ते जो है सारे, इसका कलर चेंज हो चुका है। तो ये जो है आप इसको दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको फेंक दीजिएगा। जैसा भी बनाना आप तब बाद में इसको यूज़ कर सकते हैं, बाद में इसको आपको जो है फेंकना पड़ेगा। तो हमारा काढ़ा जो एकदम तैयार है। तो आपको मेरा वीडियो जो कैसा लगा कमेंट करके मुझे बताएं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी यू।